क्या आपने कभी ऐसा जानवर देखा है जो दुनिया का सबसे बदसूरत जानवर कहा जाए? तो मिलिए ब्लॉबफिश से। ब्लॉबफिश एक गहरे समुद्र में रहने वाला जीव है जो लगभग 600 से 1200 मीटर गहराई में पाया जाता है। इसका शरीर इतना नरम और जेली जैसा होता है कि जब इसे पानी से बाहर निकाला जाता है तो यह पूरी तरह से पिघली हुई चीज की तरह दिखता है। ब्लॉबफिश के चेहरे की बनावट इतनी अजीब है कि मानो कोई हमेशा दुखी इंसान हो। साल 2013 में इसे वर्ल्ड्स अगलीस्ट एनिमल का खिताब मिला था। लेकिन मजे की बात यह है कि ब्लॉबफिश अपने असली रूप में पानी के अंदर उतना बदसूरत नहीं दिखता। असली डरावना लुक तो तब आता है जब उसे सतह पर लाया जाता है। अब बताओ, क्या सच में यह जानवर बदसूरत है या सिर्फ हमें ऐसा लगता है? कमेंट में जरूर बताना।